स्वागत है आप लोग का एक बार फिर से भाई। यहाँ हम लोग सिर्फ फ्रेश वाटर जनरेटर चालू करके फ्रेश वाटर बनाते हैं। और भाई इधर देखो डेक पे फ्रेश वाटर से मतलब वॉशिंग किया जा रहा है। हम लोग पानी बनाए, ये लोग पानी वेस्ट करें। ये देखो, देख रहे हो भाई, पेलम पाल पानी मार रहे हैं। ये देखो, ये देखो, देख रहे हो भाई, ये देखो, देखो भाई, इतना मतलब ये लोग पानी मार के नुकसान कर रहे हैं। सारा फ्रेश वाटर यूज़ करते हैं। पानी बनाओ, पानी वेस्ट करो। ऐसा कुछ नहीं भाई, गंदा था डेक इसलिए मतलब यूज़ कर रहे हैं।